हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं कोल्ड कफ के बारे में, खांसी जुकाम के बारे में, जो कि सर्दियों में नॉर्मल है। और कोल्ड कफ कोई डिजीज़ नहीं है, कोई रोग नहीं है, ये एक तरह का सिम्टोमेटिक है, एक तरह के लक्षण है। और ये भी हमारी बॉडी जो है वो थर्मो रेगुलेशन के लिए इसको करती है, ये नहीं है कि कोई ये रोग है। और अगर आप इसमें देखें तो व्यक्ति जो है, पेशेंट जो है, वो यही शिकायत नहीं रखता है कि आप उसको कोल्ड हो रहा है या कफ हो रहा है, साथ में उसको एग्जाइटी भी आएगी। एग्जाइटी के साथ साथ उसको हेडेक आएगा, उसको लगेगा कि मतलब बेचैन, रेस्टलेस फील करेगा। तो इसलिए उसमें ये नहीं रहता कि लोग बस खाली, उसको ऐसा भी फील होगा कि उसके चेस्ट में पेन है, या उसको ऐसा फील होगा कि कोई लंग्स में दिक्कत है, मतलब उसका थोड़ा थोड़ा ऐसा बार बार नाक बहने वाली, नोज़ रनिंग रहेगी, तो ये सब रहेगा। और अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो आप इसमें गार्गल कर सकते हैं। नमक के और पानी को मिलाकर इसमें गार्गल कर सकते हैं, गर्म पानी के साथ हल्दी डाल के भी आगे इसमें गार्गल कर सकते हैं। दूसरा मुलेठी, वो इसमें बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी औषधि है मुलेठी। तीसरा, अगर इसमें हम आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट में देखें तो त्रिकटु, पिपली, मरीच और सूंठी इनको मिलाकर एक चूर्ण बना लें। उस चूर्ण को 1 घंटा पहले या 2 घंटा पहले खाने से पहले शहद के साथ खा लें, मधु के साथ खा लें, तो वो बहुत अच्छी इसमें औषधि है। दूसरा, आप इसमें अदरक का रस, वो भी शहद के साथ आप ले सकते हैं, वो भी इसमें बहुत किफ़ायती है, बहुत कारगर है। आयुर्वेद ट्रीटमेंट इसमें इसलिए अच्छा रह जाता है क्योंकि ये कफ प्रधान होता है, कफ निकलता है। अगर आप इसमें ऐसी दवाई ले लोगे तो वो सप्रेस कर देगी इसको, पर सप्रेस हो जाएगा तो इससे क्या होगा कि वो जो सिम्टम है वो आने तो बंद हो जाएंगे, पर कुछ समय बाद फिर से व्याधि उत्पन्न होगी और ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होगी। इसलिए आप इसमें होम रेमेडीज़ ही बनाएं। आप इसमें तुलसी भी ले सकते हैं, तुलसी के पत्ते को चाप कर खा सकते हैं, वो आपके लिए बहुत हितकारी होगा। धन्यवाद।